لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الملك الحق المبين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد. وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، سيما على بقية الله في الأرضين وحجته على العالمين. اللهم عجل له الفرج. أما بعد، فقد قال سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. وقال سبحانه وتعالى: مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان. اگر کہ ماہ رمضان آدھا گزر چکا ہے اور ماہ رمضان کی ابتدائی تاریخوں میں رمضان کی فضیلت، رمضان کا مقصد، روزے کی فلسفی، یہ سارے کے سارے ٹاپکس بیان کیے جا چکے ہوں گے، لیکن چونکہ اس امام بارگاہ میں اس ماہ مبارک رمضان میں یہ میری پہلی تقریر، اس اعتبار سے پہلی دو تقاریر میں کچھ کچھ رمضان کی شروع تقاریر کا ٹاپک یا سبجیکٹ ریپیٹ ہو جائے گا. بہرحال یہ تو آپ کے علم میں ہے کہ اس وقت ہم ماہ مبارک رمضان کے سیکنڈ عشرے سے گزر رہے ہیں، جسے روایتوں میں مغفرت کا عشرہ کہا گیا. وہ پہلے 10 دن گزر گئے جو رحمت کے تھے، اب وہ 10 دن ہیں جو مغفرت کے. اور پھر ہمارے بچے بھی جس حدیث کو جانتے ہیں، آخری وہ 10 دن آنے والے ہیں کہ جو برات من النار، جہنم کی آگ سے آزادی کے. اب یہ 3 مرحلے جو ماہ مبارک رمضان کے بتائے گئے، تو اس کے حوالے سے خالی ایک جملہ، اس کی تشریح تو آج ممکن نہیں ہے، شاید کل ہو جائے، شاید پرسوں، کہ اس ماہ مبارک رمضان معتبر روایت کے اعتبار سے 3 بہت ہی اہم شخصیتوں کا یا موسٹ امپورٹنٹ پرسنالٹیز کا تعلق ہے. ایک تو امام المتقین کے، جن کی شہادت کی تاریخیں قریب آ رہی ہیں. دوسری، جو کل رات کو آپ نے خوشحالی یا محفل ولادت میں شرکت کی، آقا حسن مشتبہ. اور تیسرا، اس سے پہلے جو آپ نے جناب خدیجہ طاہرہ کی وفات کی مجلس سنی. اور یہ بھی، آپ نے غور کیا ہوگا کہ یہ 3 جو پرسنالٹیز، اب دیکھیں حضرت ابو طالب کی وفات کے بارے میں بھی ایک روایت ہے، لیکن وہ اتنی اتھینٹک نہیں. جناب فاطمہ بنت اسد کی وفات بھی کچھ لوگ ماہ رمضان میں بتاتے ہیں، لیکن وہ اتنی معتبر نہیں. معتبر تو یہی 3 روایتیں. اور یہ بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ اللہ نے اس طرح سے یہ 3 تاریخوں کو تقسیم کر دیا ہے، پھیلا دیا ہے، اسکیٹر کر دیا، کہ جناب خدیجہ طاہرہ کی تاریخ آتی ہے رحمت والے عشرے، آقا حسن مشتبہ کی ولادت کی تاریخ آتی ہے مغفرت والے عشرے، اور قسیم الجنت والنار مولا کائنات کی تاریخ آتی ہے آخری یعنی جہنم کی آگ سے آزادی کے عشرے. کچھ نہ کچھ اس کا ایک مقصد اور ایک پیغام ہے. میں نے کہا کہ میں تو صرف ایک جملہ آج کہوں گا، تو اس جملے پہ آپ حضرات غالباً غور کر چکے ہیں، اس لیے آپ فوراً سمجھ بھی گئے اور آپ نے اس جملے کے میسج تک
रसाई हासिल कर दी, लेकिन फिर भी बच्चों के लिए मुझे इसी जुमले को आने वाली किसी मजलिस में जरा बढ़ा के कोई बात करना। अब ये मगफिरत का अशरा है कि जिसमें आका हसन मुश्तबा की विलादत की तारीख आई। और ये भी मैं अर्ज कर दूं कि माह मुबारक रमजान का मकसद, मैं पहली और दूसरी रमजान की स्पीचेस को रिपीट नहीं करना चाहता, लेकिन माह मुबारक रमजान के हवाले से एक हदीस आपने पूरा महीना और पूरी जिंदगी जितने रमजान आए बार बार सुनी कि अल्लाह को हमारी भूख और प्यास से कोई इंटरेस्ट नहीं। यकीनन रोजे का एक अहम तरीन मकसद है भूखे रहो और प्यासे रहो, लेकिन अल्लाह को हमारे भूख और प्यास में कोई इंटरेस्ट नहीं। इस भूख और प्यास के जरिए अल्लाह हमें कोई बेनिफिट या फायदा देना चाहता है। अब वो हदीसें आप सुन चुके हैं, मैं उनको रिपीट नहीं करना चाहता हूं। तो माह रमजान अल्लाह को मजा नहीं आता, अपना कलमा पढ़ने वालों की इस परेशानी को, इस सकन को, इस भूख को और इस प्यास को देखकर। लेकिन एक इसका कोई खास मकसद है इस रमजान, और वो जो रमजान का मकसद है ये तीन पर्सनालिटीज की सीरत से उसका बहुत ही गहरा ताल्लुक। माह मुबारक के रमजान में चाहे आप 29 रोजे रखें, चाहे 30 रोजे रखें, चाहे 31 रखें, आपको मालूम है कि आगा सिस्तानी के फतवे से रमजान में कभी 31 या 31 रोजे भी वाजिब हो जाते हैं। तो अब आप चाहे 29 रोजे रखें, चाहे 30 रोजे रखें, चाहे 31 रोजे, मैं अपने मजमे को कभी अंडर एस्टिमेट नहीं करता हूं। चुनांचे मुझे कोई जरूरत नहीं है ये समझने की कि मजमा 31 को नहीं समझा होगा, ये कैसे मुमकिन। पढ़ा लिखा मजमा है, मोमिनीन का मजमा है, मुत्तकी लोगों का मजमा है, रोजेदार लोगों का मजमा है, मसाइल को जानने वाले लोगों का मजमा है। कहीं और होता तो शायद मैं जरा तशरीह करता, यहां पे जरूरत महसूस नहीं। बहरहाल कभी 31 रोजे रमजान में वाजिब है, कभी 30 वाजिब है, कभी 29 वाजिब। ये जो 29 से 31 रोजे इस रमजान में हमको वाजिब, मैं शाबाज की बात नहीं कर रहा हूं, मैं अगले महीने ईद के कुछ रोजों की बात नहीं कर रहा हूं, खुद रमजान। तो इसका एक मकसद, और ये जो रोजों का मकसद है यहां तक आप पहुंच ही नहीं सकते जब तक एक तरफ मौलाए कायनात की सीरत आपके सामने ना हो, दूसरी जानिब खदीजा ताहिरा की सीरत आपके सामने ना हो, और इन दो के दरमियान आका हसन मुश्तबा जब तक के आपके दरमियान ना हो, और आका हसन मुश्तबा के हवाले से एक जुमला आज कहना हो, तशरीह कल करना, कि आज हमारी कौम का जो एक बहुत ही ज्यादा अहम मसला बन गया, बर्निंग इशू, दुनिया में जहां भी चाहिए मोमिनीन इसके ऊपर डिस्कस कर रहे हैं कि मर्जियत के फतवों में इख्तिलाफ क्यों होते हैं। और माह मुबारक रमजान, 6 दिन के अमल आप हजरात तो बहरहाल कबूल करने वाले लोग हैं कि जो फतवा आ गया आपने मान लिया, एतराज करने वाले भी हों और पता नहीं ईद के मौके पे क्या कुछ होने लगे। तो आका हसन मुश्तबा की सीरत इस हवाले से भी एक बहुत ही अहम मैसेज, ये जो मराजे में या मर्जियत में या मुश्तहदीन में कुछ इख्तिलाफात होते हैं, लेकिन ये सारे मरहले तकरीर के आखिरी हिस्से में आएंगे, और अगर वक्त ना रहा तो शायद कल। आज तो मुझे सिर्फ ये अर्ज करना कि आका हसन मुश्तबा की जिंदगी के 47 या 48 ईयर्स, 48 साल या 47 साल की जिंदगी, आका हसन मुश्तबा ने जो जिहाद किया और जिस अंदाज से अपनी इमामत की ड्यूटीज को अंजाम दिया, वो अपनी जगह आका हसन का खुद इस दुनिया में आना 15th of Ramadan या 2nd Hijri विलादत है और या 3rd Hijri विलादत है, क्योंकि 2nd Hijri में जंग बदर भी हुई और वही रात है कल, जो आने वाले कल की रात है वो जंग बदर की रात। तो मेरा उन्वान तो कल जरा बदर की लड़ाई भी होगा, इसलिए उलमा कहते हैं कि 3 हिजरी वाली रिवायत ज्यादा मोतबर, 2 हिजरी की तो 15 रमजान को रसूल खुदा बद्र के मैदान की जानिब निकल चुके। तो 15 रमजान, 3 हिजरी, 15th of Ramadan और 3rd Hijri, इमाम हसन इस दुनिया में आए खाली आना, अभी इमाम हसन ने कोई खुतबा नहीं दिया, अभी इमाम हसन ने कोई इमामत की जिम्मेदारी अंजाम नहीं दी, अभी इमाम हसन ने कोई मोजिजा नहीं दिखाया, अभी इमाम हसन ने अपनी सीरत एज ए रोल मॉडल पेश नहीं की, खाली इमाम हसन इस दुनिया में आए
और खुद हसन का दुनिया में आ जाना, एक तरफ रसूल की रिसालत को बचा रहा और दूसरी जानिब परवरदिगार की तौहीद को बचा रहा। खाली हसन का पैदा हो जाना, अभी कोई तकरीर नहीं, अभी कोई खुतबा नहीं, अभी कोई मौजूदा नहीं, अभी बचपने के वाकयात भी नहीं। कनीज घबरा के कहती है रसूल खुदा से, या रसूल अल्लाह, फिर आका खैरियत से तो है, बहुत देर से आका हसन की निगाहें आसमान की जाने पर कोई मूवमेंट नहीं, जैसे नऊज़ु बिल्लाह मुर्दे की आंख पथरा जाती है, रुकी हुई है, बहुत देर हो गई, मुझे परेशानी हो रही है। मुस्कुरा के जवाब दिया गया, घबराओ नहीं, मेरा हसन गहवारे में बैठकर लोहे महफूज का मुतालिया कर रहा। यस, अब ये सारे हालात और वाकयात भाई पैदाइश के कम से कम एक हफ्ते बाद के, लेकिन इधर खाली इस दुनिया में आए, इधर विलादत हुई, इधर खाने जहरा में हसन मुश्तबा तशरीफ लाए। और एक बात मैं और भी कह दूं, 9th of Rabiul Awwal आजकल हमारे यहां ईद उज जहरा के नाम से मशहूर है, पहले इसका नाम कुछ और था, तारीख अपनी जगह है, उस 9 रबीउल अव्वल की खुशी और सेलिब्रेशन भी अपनी जगह, आजकल इसे ईद उज जहरा कहा जाता, यानी जहरा के घर की ईद। 9th रबीउल अव्वल शायद जहरा के घर की आखिरी ईद है, आखिरी बेटा जहरा का इमाम बना है और वो सब इंतकाम लेगा। पहली ईद उज जहरा जो हुई थी वो 15 रमजान 3 हिजरी को हुई थी, जहरा के घर में पहली खुशी, जहरा के घर में पहली ईद, वो हसन मुस्तफा की विलादत है। असली ईद उज जहरा तो ये 15 रमजान है, जो जहरा ने जिस अंदाज से अपने बेटे की विलादत पर खुशी मनाई, लेकिन खाली हसन मुस्तफा का इस दुनिया में आ जाना, एक जानिब रिसालत रसूल को बचा रहा है, दूसरी जानिब तौहीद परवरदिगार को, बहुत बड़ी बात में कह गया। लेकिन हमारी कौम का मर्जियत पर एतराज के बाद आजकल एक बड़ा मसला यह भी बन गया, जो मैंने कहा तौहीद परवरदिगार हसन आए और बची, यह भी एक बड़ा मसला हमारी कौम का, इसको अभी समझाता हूं। लेकिन हसन मुश्तबा की विलादत, वो विलादत है जिसकी खबर कुरान करीम बरसों पहले दे चुका, सूरह रहमान मदनी सूरह नहीं, सूरह रहमान मक्के में नाजिल हुआ, और सूरह रहमान की ये 3 आयतें ऐसी कि जिनमें से पहली 2 आयतों के बाद एक वक्फा आ जाता, फबिअय्या आलाय रब्बिकुम तुकज्जिबान, एक गैप आ जाता, ये आयत आ जाती, जिसकी वजह से पहली 2 आयतों को समझने में लोगों को धोखा हुआ। कुरान ने कहा, और हर आदमी जानता है, मैं तो बहुत जल्दी से इस मंजिल से आगे बढ़ना चाहता हूं, मराजल बहरैन यल्तकियान, 2 दरिया जो मिल जाते हैं, लेकिन बैनहुमा बरज़खुन, उनके बीच में एक बैरियर, एक रुकावट जो इनको मिलने से रोकती, और फिर ये दरिया मिल जाते हैं। फबिअय्या आलाय रब्बिकुमा तुकज्जिबान, गोया यहां पे एक पॉज आया, यहां पे गोया एक वक्फा आया। अब यहां तक की आयत लोगों ने पढ़ी और अब तलाश शुरू हुई कि कौन से 2 दरिया। अच्छा, अब एक फितरी बात है कि हर आदमी को अपने इलाके से मोहब्बत होती है, जिस इलाके का रहने वाला वहां से हर आदमी को मोहब्बत होती है, और जब तक कि ये शरीयत से न टकराए इसमें कोई हर्ज भी नहीं। चुनांचे हर आदमी ने तलाश शुरू की कि हमारे इलाके का कोई तस्किरा कुरान में है कि नहीं, ये भी एक बहुत बड़ा मसला, हर एक को चाहिए कि मेरा जिक्र कुरान में हो, कम अज कम मेरे इलाके का मेरा जिक्र हो। यह भी इतना पसंद कि अगर कोई आयत कभी किसी को कंडेम भी कर रही है तब भी वो इस आयत को कोट करता, देखिए कुरान करीम में हमारा तस्किरा तो आ गया। अरे भाई, ये तो पढ़ो कि कुरान तारीफ कर रहा है कि कुरान मजम्मत कर रहा, वो तो बात की चीज है, जिक्र तो आ गया ना कुरान के अंदर। तो अब उस हवाले से हर आदमी ने अपना इलाका ढूंढना शुरू किया। अमेरिका की एक रियासत है फ्लोरिडा, मियामी उसका एक बहुत मशहूर शहर, शायद कैपिटल भी हो। जब मैं वहां मस्जिद पढ़ने गया तो वहां के लोग बहुत खुश थे, मियामी वाले, मौलाना पूरी दुआए कुमैर में आले मोहम्मद का तफसीरी तस्किरा नहीं है, हमारा तस्किरा। अरे भाई, तुम्हारा तस्किरा दुआए कुमैर में? कहा कि हाँ, और ऐसा तस्किरा है कि दुआए कुमैर खत्म हमारे तस्किरे पे होती, वह आले हिल मयामीन, मयामी मयामी के रहने वाले ही तो मयामीन कहलाएंगे। अब वो खुशी से भूल नहीं समारे कि दुआए कुमैर में हमारा नाम आ गया, वो लोग जो मयामी में रहते। तो खैर, ये तो मयामी वालों ने भी जोक किया, लेकिन ये फितरत, लोगों ने कहा अच्छा 2 दरिया कहां,
हिंदुस्तान के रहने वालों ने कहा इलाहाबाद, इस मजमे में इलाहाबाद के चेहरे नजर आ रहे, इलाहाबाद गंगा और जमुना वहां मिलता। पाकिस्तान के रहने वालों ने कहा अटक, दरियाए सिंध और दरियाए काबुल वहां पे मिलता। सूडान के रहने वालों ने कहा खुर्तूम, ब्लू नाइल और व्हाइट नाइल, नील सफेद नील और नीला नील, ये दोनों वहां पे मिलते। और मोरस बेकाई ने बाइबल कुरान एंड साइंस में लिख दिया कि जिब्राल्टर जहां पे मेडिटेरियन और अटलांटिक ओशियन मिलते हैं। हर एक ने पहली दो आयतें पढ़ के नतीजा निकाला, दो दरिया ढूंढो कहां जो पहले अलग अलग होते हैं और उसके बाद एक साथ मिल जाते हैं। यह अलग अलग होना जिसकी वजह से अटक वालों ने कहा देखिए एक सफेद दरिया है और एक मिट्टी के रंग वाला, इलाहाबाद वालों ने गंगा जमुना की खासियत बताई, सूडान वालों ने खुर्तूम की यह खासियत बताई, मोरस बेकाई ने तो बाकायदा डाइव लगाई और जाके समंदर के नीचे देखा कि मेडिटेरियन और अटलांटिक किस तरह मिल रहे हैं। मगर कुरान यहां पे खामोश नहीं हुआ, कुरान ने कहा आगे ये भी तो देखो कि जब ये दोनों मिलेंगे तो यख्रुजु मिन्हुम अल्लुलु वल मरजान, तुम्हारे सामने मोती आएंगे और मरजान आएंगे। ये मोती और मरजान ना गंगा जमुना में आपको मिलेंगे, ना अटक के मकाम पे दरियाए काबुल और सिंध में मिलेंगे, ना खुर्तूम के मकाम पे मिलेंगे, ना मेडिटेरियन में मिलेंगे। आयत पूरी पढ़ो, आयत कह रही है कि मोती और मरजान मिलेंगे, ऐसे कोई दरिया लोगों को ना मिल पाए जिसके अंदर ये खासियत भी पाई जाए। अब लोग परेशान, तो एक मरतबा जवाब मिला और बाज़ उलमा ने कहा कि इमाम मासूम ने जवाब दिया कि तुम्हें ऐसे दरिया कभी मिलेंगे भी नहीं, इसलिए तुम पानी के दरिया ढूंढ रहे हो और कुरान पानी के दरिया की बात नहीं कर रहा, इस्मत के दरिया की बात कर रहा, तहारत के दरिया की बात कर रहा, इफ्फत के दरिया की बात कर रहा, आए तो थी वाले दरिया की बात कर रहा। अगर ये रिवायत इसी अंदाज से ईमान से साबित है तो कुरान की ये वाहिद आयत बनी जिसमें एक एक करके अलग अलग करके पूरे पंजतन का तस्किरा हो गया। वो बरज़ख की शक्ल में रसूल खुदा का तस्किरा हुआ, वो दो दरियाओं की शक्ल में, एक जानिब दरिया इमामत अली है, एक जानिब दरिया इस्मत ज़हरा है, और फिर मोती की शक्ल में हसन मुश्तबा है और मरजान की शक्ल में हुसैन शहीद बे करबला है। मगर जब आयत नाजिल हो रही थी, आयत नाजिल हो रही थी उस वक्त तक रसूल थे, अली थे, फातिमा थी, अभी हसन नहीं आए थे, अभी हुसैन नहीं आए थे। मक्के में बैठ के कुरान ऐलान कर रहा है कि इंतजार करो, वो वक्त आने वाला है जब खुदा का वादा पूरा होगा। 15 रमजान को जहरा के घर में हसन की शक्ल में वो मासूम तुम्हारे सामने आएगा जिसे कुरान ने लफ्ज मोती कहा। मगर अगर कुरान ये वजाहत न भी करता तब भी जब हमने जहरा के घर को देखा तो समझ में आ गया कि हसन किसका नाम है, इसलिए कि जहरा का घर तो वो है कि गैर आते हैं, बाहर वाले आते हैं, अजनबी आते हैं जिनका जाहिरी एतबार से कोई रिश्ता नहीं होता, वो अजमत की इतनी बड़ी मंजिल पे फायज होते हैं कि अगर हबशा से चल के कनीज आ रही है और वो जहरा के घर में रहती है तो रसूल एक दिन जहरा के घर में दाखिल हुए, देखा कि फिज़ा बहुत परेशान नजर आ रही है। पूछा फिज़ा खैरियत तो है और पैगंबर तो हकायक को जानता, लेकिन हमें और आपको एक बहुत अहम पैगाम देना जो जनाब खदीजा के हवाले से शायद कल वरना परसों की मस्जिद में पढ़ूंगा, लेकिन एक बहुत अहम पैगाम देना। फिज़ा शायद इस घर में तुम सेटिस्फाई नहीं हो, राजी और खुश नहीं हो, मैं तुम्हें किसी और घर में भेज सकता हूं। जरूरी था यह सवाल इसलिए कि मुल्क हबशा की शहजादी ऐसे घर में आ रही है कि जहां फटे हुए कपड़े पहने जाते हैं, जहां कई कई वक्त के फाके होते हैं। हमारे यहां देखा आज हमारी सोशल लाइफ कितनी डिस्टर्ब, बच्ची जरा से खुशहाल घर से आई और शौहर के घर में जरा से उसको प्रॉब्लम पेश आए और उसके बाद वो लड़ाई, वो झगड़े, वो दंगे, वो फसाद, और अब तो खुल्लम खुल्ला कोई डाइवोर्स मांगता है, कोई खुला मांगती। लेकिन खैर, ये आज की मुख्तसर तकरीब, ये मौजू जरा टाइम से पहले फिज़ा तो अगर ये जुमला कहे कि या रसूल अल्लाह मैं महलों की रहने वाली शहजादी, सोने और चांदी, रेशम और जरबत के लिबास, फूलों में तुलने वाली शहजादी, किस घर में आपने मुझे भेज दिया, तो जस्टिफाई भी, यहां फाके हैं, यहां गुर्बत है। मगर
पैगंबर ने जब ये सवाल किया कि फिजा अगर तुम कहो तो मैं तुम्हें किसी और घर में भेज दूं, घबरा गई फिजा। कहा या रसूल अल्लाह, ये आपने क्या इरशाद फरमाया? पैगंबर ने कहा तुम किसी फिक्र और परेशानी में मुझे बैठी नजर आई। कहा कि हाँ या रसूल अल्लाह, मुझे सिर्फ ये फिक्र हो रही कि इस घर में आ गई अब मैं जन्नत लेके भी क्या करूंगी। क्या कभी मैंने सोचा था कि मैं सुबह को उठूंगी इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं खातून जन्नत फातिमा आकर कहेंगी बहन फिजा हमारा सलाम लो। क्या कभी मैंने सोचा था कि इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं कसीम जन्नत और नार मेरा मौला आकर कहे बहन फिजा अली का सलाम लो। अरे कभी मैंने सोचा था कि इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं जवाना ने जन्नत के सरदार हसन हुसैन दौड़ के आए और कहे कि अम्मा फिजा हमारा सलाम लो। इस दुनिया में मुझे ऐसी जन्नत मिल गई, आखिरत की जन्नत लेके क्या करूंगी? ये कौन है? ये गैर है, ये हबशा की रहने वाली है। इस घर में आई तो फिजा ऐसी बनी। और वो कौन है? 350 साल का बूढ़ा फारस से चल के न सिर्फ ये के मदीने आया बल्कि ऐसे इलाके से आया जिसे मदीने वाले अजम कहते हैं, गूंगा है, जिसे हकीर समझते हैं, जो दूसरे नंबर का शहरी माना जाता है, मगर इस घर में आया तो उस मंजिल पर पहुंचा क्या सलमान मिन्ना अहलुल बैत, सलमान अमीन अहले बैत में शामिल हो गए। जब गैर सलमान अहले बैत बन जाता है, जब गैर फिजा इस दुनिया में जन्नत पा लेती है तो हसन और हुसैन तो फिर भी वो है जिसका गोश्त वही गोश्त है, जिसका खून वही खून है, जिसकी खाल वही खाल है। खाली अली और फातिमा के घर में पैदा होना ये बता रहा है कि हसन मुश्तबा कितना असीम होगा। हसन मुश्तबा कुरान उसे लूलू क्यों कह रहा, मगर हसन मुश्तबा के हवाले से पहले ये दो जुमले वाजे करूं और फिर बात को आगे बढ़ाऊं। हसन मुश्तबा इन्ना आतैना कल कौसर, कुरान एक जानिब ये भी कहा मोती, दूसरी जानिब ये भी कहा कौसर। मेरे पास वक्त भी नहीं है और जैसा कि मैं शुरू तकरीर में कह चुका हूं, मैं अपने मजमे को अंडर एस्टिमेट नहीं कर रहा, इनके सामने बयान करने की जरूरत भी नहीं। आज की दुनिया में सबसे खतरनाक चीज है मीडिया का प्रोपेगेंडा। उस वक्त अरबों को जब कोई और तरीका न मिला तबलीग इस्लाम को रोकने का, एक जुमला बार बार वो मुसलमानों से कहते थे। मुसलमान कौन थे? पूरा कबीला कोई मुसलमान नहीं हुआ, हर कबीले से दो चार ये अपने कबीले से निकाल बाहर किए गए, इनका मुकम्मल बायकॉट किया गया। बल्कि वो वक्त भी आया कि इनसे लेन देन और खरीद फरोख्त तक बंद कर दी गई, इनसे सारे रिश्ते तोड़ दिए गए। न कोई अपनी बेटी इनको देता है, ना इनकी बेटी लेने को तैयार होता। लेकिन फिर भी जब ये एक दूसरे को देखते और रसूल खुदा मरकज के तौर पे दरमियान एक तसल्ली रहती, अब मीडिया वॉर शुरू हुई। बार बार ये ताना दिया जा रहा कि तुम्हारा रसूल तो अबतर है नऊज़ बिल्ला, बे औलाद, उसके बाद क्या होगा? वो 50 साल का तो हो गया, अब तो उसकी मौत का वक्त करीब आ रहा। जब वो ना रहेगा तो फिर कहां जाओगे? कबीला तो तुम्हें वापस लेगा नहीं, कोई प्रोटेक्शन तो तुम्हें मिलेगा नहीं, मर जाओगे, मारे जाओगे। क्योंकि उस जमाने में अरब में कोई सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं, हर कबीला अपने बाशिंदों का तहफ्फुज़ करता। और मुसलमान रसूल और इस्लाम पे यकीन रखने के बावजूद परेशान, या रसूल अल्लाह ये बात तो सही, आपके बाद हमारा क्या होगा? पैगंबर ने कहा फिक्र ना करो, खुदा का वादा है इन्ना आतैना कल कौसर, हमने तुम्हें कौसर अता की है। ये कौसर मेरे नाम को भी बचाएगी, ये कौसर मेरी औलाद भी बनेगी, ये कौसर मेरे मकसद को भी बचाएगी। रसूल बार बार कह रहे हैं, लेकिन बहरहाल जब तक कि ऐसी कोई शख्सियत सामने ना आए दिल को इत्मीनान नहीं होता। हमारी और आपकी हाल, रसूलुल्लाह कहते दाढ़ी रखो तुम्हें ये इनामात मिलेंगे, हमें यकीन ही नहीं आता। यकीन आ जाए तो क्यों इतनी दाढ़ियां शेप हो जाए? अल्लाह के रसूल कहते कि हिजाब करो तो उसका ये फायदा और ना करो तो ये नुकसान है। कलमा हर एक पढ़ता, कितने लोग इस पे अमल करते हैं? हिजाब मस्जिद में आने का नाम नहीं है, हिजाब शादी के अंदर भी मेंटेन करने का नाम है। अल्लाह के रसूल कहते हैं हराम मत खाओ, हर एक कहता है कि मैं रसूल की रिसालत को मानता हूं। यकीन कितने लोगों को होगा? भी यकीन, अमल कितने लोग करते हैं? तो अब बार बार वहां पर यह प्रोपेगेंडा हो रहा, तुम्हारी जाने गई, तुम्हारा माल गया, पैगंबर का इंतकाल हो जाने दो, हुआ अब तक। अब हर एक ने ये सुना, इसलिए मैं इस पर टाइम ज्यादा नहीं ले रहा हूं। लेकिन खुलासा ये कि मुसलमान यकीन है पैगंबर की बात पर, मगर दिल में वसवसा तो आता है ना, शक तो पैदा होता ही रहता है ना।
बार बार कहते हैं कि या रसूल अल्लाह आपके बाद क्या होगा। पैगंबर ने कहा कौसर का इंतजार करो। या रसूल अल्लाह तो कौसर कब आएगी? का इंतजार करो, अल्लाह का वादा पूरा होके रहेगा। यहां तक के 15 रमजान सन 3 हिजरी का दिन आया, पैगंबर नमाज फजर के बाद बेटी फातिमा के घर में जाते हैं और थोड़ी देर बाद खुशी के आलम में इस तरह बाहर आते हैं कि गोद में हसन मुस्तफा को उठाया हुआ है और मुसलमानों से कह रहे हैं यह है अल्लाह का वादा कौसर। वो हसन दुनिया में आ गया जो मेरी औलाद भी है, जिसकी नस्ल मेरी नस्ल भी है, जो मेरे नाम को भी बचाएगा, मेरे मकसद को भी बचाएगा और मेरी नस्ल को भी बचाएगा। अब जो मुसलमानों ने सही मानों में उस दिन ईद मनाई है और खुशी का इजहार किया है कि रसूल की रिसालत बच रही है, रसूल का मकसद बच रहा है, खाली वही नहीं है, छोटी सी बात और। और ये जो बात मैं कहने जा रहा हूं, देखिए मेरे पास वक्त नहीं, तो अगर मेरे जुमले जरा से आपकी समझ में ना आए तो सिर्फ मेरी नीयत पर गौर कीजिएगा, जो पैगाम है उस पर गौर कीजिएगा। और दूसरी जानी इतना इत्मीनान उस दिन मुसलमानों को हुआ कि 15 रमजान खाली सहरा के घर की ईद नहीं बनी, सारे मदीने की ईद बन रही थी, सारा मदीना खुश था, सारे मदीने को ये इत्मीनान हो गया था। नहीं, एक बात कह दूं, इब्राहिम अल्लाह से कहते हैं कि मैं अपनी आंखों से ये देखना चाहता हूं मुर्दा कैसे जिंदा होता। खुदा ने यही कहा क्या ईमान नहीं है? क्या नहीं घबरा के का ईमान तो है, नहीं यत्मईन्न कल्बी, इत्मीनान कल्ब एक अलग चीज है। तो ईमान तो था मुसलमानों को कि रसूल का पैगाम बाकी रहेगा, लेकिन कल्ब उस वक्त तक मुतमईन नहीं हो सकता है जब तक कि अपनी आंखों से ना देख ले। हसन को देखा, सारे आलम इस्लाम में वो इत्मीनान कल्ब और वो सेटिस्फेक्शन आया कि पूरे मदीने ने उस दिन ईद मनाई है, आज नस्ल रिसालत बच रही, आज मकसद रिसालत बच रहा, आज नाम रिसालत बच रहा। लेकिन नहीं नहीं, एक अगली मंजिल भी है और वो है तौहीद परवरदिगार। पहले तो एक बहुत मुख्तसर बात समझ लीजिए, आले मोहम्मद हर चीज को कबूल कर लेते हैं, तौहीद पे किसी हमले को बर्दाश्त नहीं करते। अब इसकी तशरीह तो बहुत होगी, वक्त नहीं है। आले मोहम्मद अपना सबसे बड़ा दुश्मन उसे करार देते हैं जो अल्लाह की वहदानियत में कोई शक पैदा करने की कोशिश करते। अपने दुश्मनों को नजरअंदाज कर दिया, अल्लाह के दुश्मन को कभी माफ नहीं किया। हत्ता मौला ने एक ही गुरु को तो अपने सामने आग में डाल के जिंदा जलवाया नुसैरी। और आले मोहम्मद न सिर्फ ये कि तौहीद के दुश्मन को बर्दाश्त नहीं करते, बल्कि जहां जरा सा भी चांस नजर आ रहा हो कि कहीं खुला वाकये से कोई गलत मतलब ना निकाल ले, वही उसी वक्त उसी मौके पर उस शक का खात्मा कर देते। अली ने सूरज को मगरिब में से निकाला, चांस पैदा हो गए, कोई सूरह बकरा की आयत पढ़ लेगा, आयतुल कुर्सी के बाद की आयत, कि जब नमरूद ने कहा था कि अरे इब्राहिम तेरे खुदा की खुदाई की दलील क्या है, मैं भी तो खुदा हूं, कहा मेरा खुदा मशरिक से सूरज को निकालता, अगर तू खुदा है तो मगरिब से सूरज को निकाल के दिखा दे। कुरान कहता है वो है लजी कफर, नमरू खामोश हो गया, मबहूत हो गया, जवाब न था। अली ने सूरज को मगरिब से निकाला, मगर एक बार ये इम्कान नजर आ रहा है कि कुरान ने कहा जो मगरिब से सूरज को निकालेगा वो खुदा है, तो अली ने कहा इस वक्त मैं बाद मसलहतों से मगरिब से सूरज को निकाल रहा हूं, कोई ये ना कहे कि अली खुदा है। इसलिए जैसे ही सूरज को पलटाया पहले एक बार सिजदे में गए, सुभान रब्बी अलआला व बिहम्दिही, वो मेरा परवरदिगार है, मैं खुदा नहीं हूं, रब्बे आला वो है, खुदा वो है। और यही वजह है, या ये भी एक वजह है कि इधर आप अली के रोजे पे गए, आपने अली को सलाम किया तो फौरन दो रकत नमाज पढ़ो, कुर्बतन लिल्लाह, नमाज अल्लाह के लिए पढ़ी जा रही, अल्लाह वो है, अली हुज्जत खुदा है, अली मजहर नूर खुदा है, अली खुदा नहीं है। मगर आले मोहम्मद की इतनी कोशिश के बावजूद कुछ लोग ऐसे पैदा हुए जिन्होंने उस वक्त भी अली को खुदा कहा और आज भी अली को खुदा कहा जा रहा। और बाज औकात तो हमारी शायरी कसीदे बच्चों को तो पता भी नहीं होता वो क्या पढ़ रहे, क्या कुछ उसमें पढ़ दिया जाता है, बड़ी तेजी के साथ
बाहर जगहों में नुसैरियत फैल रही है। हसन की विलादत खारी विलादत, देखिए हसन इस दुनिया में आ गए, न पैगंबर के मिशन को अभी आगे बढ़ाया, न कोई खुतबा दिया रिसालत के लिए, खाली पैदा होना कौसर बन के नस्ल रिसालत को बचा गया। हसन दुनिया में आए, खाली हसन का पैदा होना तौहीद परवरदिगार की दलील बन गया, इसलिए कि अली के घर में हसन पैदा हुआ। अगर आपने ये मान लिया तो ये भी मान लीजिए, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहु समद, लम यलिद वलम यूलद, अल्लाह के यहां बेटा पैदा नहीं होता। हसन ने इस दुनिया में अली के घर पैदा होकर बता दिया कि मेरा बाबा कायनात की सबसे अफजल शख्सियत है, मगर अल्लाह नहीं है, अल्लाह तो वही है जिसके आगे अली भी सजदा किया करता। खाली पैदा होना, खाली हसन का अली के घर में जन्म देना, तौहीद परवरदिगार की दलील बना, नुसैरियत का दावा झूठा करार पाया, अली अल्लाह के सबसे अफजल बंदे करार पाए बाद रसूल, खुदा ना रहे। तो ये हसन की विलादत एक तरफ तौहीद परवरदिगार, दूसरी जानिब मकसद रिसालत और नस्ल रिसालत को बचाने वाली, और ये दोनों के लिए इस अंदाज से दोनों का नुमाइंदा बना कि रब्बुल आलमीन का रिप्रेजेंटेटिव है इस दुनिया में हसन, और रहमतुल लिल आलमीन का बेटा अल्लाह रब्बुल आलमीन। ये नहीं है कि खाली मोमिनों को देता और काफिरों को नहीं देता, वो रब्बुल आलमीन है, सारी कायनात को पाल रहा, मोमिन को भी उसी के दरबार से मिलेगा और काफिर को भी उसी के दरबार से मिलेगा, तौहीद मानने वाले को भी इसी दरबार से मिलेगा, शिर्क करने वाले को भी इसी के दरबार से मिलेगा, इताअत गुजार को भी वही देगा, नाफरमान को भी वही देगा। फिरौन की खुदाई चल रही है रात की उन दुआओं की वजह से, जो सारा दिन लोगों ने हाजतें पेश की, तू हमारा परवरदिगार इसे पूरा कर दे, और आधी रात को फिरौन मुसल्ले में बैठ के कहता है खुदा बंदा तुझे पता है कि मैं खुदा नहीं हूं, मगर मेरी इज्जत तेरे हाथ में है, ये सारे मसाले हल कर दे ताकि मेरी खुदाई चलती रहे। वो खुदा फिरौन को भी दे रहा है जो मूसा को दे रहा, वही खुदा नमरूद को भी दे रहा है जो इब्राहिम को दे रहा, ये रब्बुल आलमीन खुदा, और रहमतुल लिल आलमीन का बेटा है हसन। रहमतुल लिल आलमीन उसे कहते हैं कि काफिरों के लिए भी उसकी रहमत और मोमिनों के लिए भी उसकी रहमत, वो खाली एक घराने की रहमत नहीं है, एक फिरके की रहमत नहीं है, इस दुनिया में वो सारी कायनात की रहमत है। यही आपको हसन की शख्सियत में नजर आएगा। मोमिन की मदद भी की जा रही है और मुनाफिक की मदद भी की जा रही है, मुसलमान की मदद भी की जा रही है, काफिर की मदद भी की जा रही है, दोस्त की मदद भी की जा रही है, दुश्मन की मदद भी की जा रही है। दो साल का हसन मस्जिद नबवी नाना की गोद में बैठा, रहमतुल लिल आलमीन का बेटा ऐसा होता, रब्बुल आलमीन के नुमाइंदे की ये शान होती, खाली पैदा होते ये दो अहम तरीन अकीदे बचाए, और उसके बाद देखिए अंदाज हसन, मस्जिद नबवी नाना की गोद में बैठा है, और दो साल का हसन, फकत दो साल का, पूरी मस्जिद लोगों से भरी हुई, मुसलमान सवाल करने वाले, हाजतें लेके आने वाले, खाली पैगंबर की गुफ्तगु सुनने का मजा लेने वाले, हर किस्म के लोग, अचानक मस्जिद में कोई दाखिल हुआ, और आने वाले की पर्सनैलिटी इतनी ग्रेसफुल थी, वजी बाद लोग ऐसे होते हैं कि आप उनको जानते भी नहीं पहचानते भी नहीं, चेहरा देखते हैं और दिल खुद ब खुद उनकी अजमत की गवाही देता। आने वाला ऐसा ही था, 80 साल 70 साल की उम्र, सफेद दाढ़ी, मगर चेहरे पे ऐसे आसार वजाहत और नूर, मजमे ने खुद ही हट के उसको जगह दी, वो आगे आए, रसूल खुदा के सामने इतने एहतराम से बैठा जैसा शागिर्द उस्ताद के सामने या गुलाम आका के सामने बैठा, और कहा कि या रसूल अल्लाह आज फिर कुछ मसले हैं जो मुझसे हल नहीं हो रहे, आपके पास आया। पैगंबर ने देखा और कहा कि मुझसे तो हमेशा पूछते रहते, आज मेरे बेटे हसन से पूछो। आने वाले ने बगैर किसी हेजिटेशन या तवक्कुफ के अपना रुख बदला, पैगंबर से हटा तो हसन की जानिब रुख किया, थोड़ा सा तिरछा बैठ, अच्छा हम और आप किसी बड़े आलिम और मर्जे के पास जाए और वो हमारा सवाल सुन के दो साल के बच्चे की तरफ इशारा कर दे, दो ही चीजें हमारे जहन में आएंगी, या तो हम कहेंगे कि शायद ये आज हमसे मजाक कर रहे हैं, और या फिर ये ख्याल आएगा कि शायद ये हमारा मजाक उड़ा रहे हैं और कह रहे हैं कि तुम्हारा सवाल इतना बेतुका और बेकार है कि तुम बच्चों से पूछो।
ये किसी आलिम के लेवल का सवाल नहीं, दो ही बातें जहन में आई। आने वाले इतना ही सीरियस और संजीदा था, जैसे उसने रसूल से पूछा, रसूल ने कहा हसन से पूछे, एकदम उसने अपना रुख फेरा और हसन से कुछ सवालात किए जिसके पढ़ने का वक्त नहीं, मगर असल चीज एक जुमला सवालात का जवाब मिला। वो अपनी जगह से खड़ा होकर चलने लगा, रसूल ने रोक दिया और कहा कि ये बताइए कि आपको जवाब मिल गए? कहा मिल गए। आप मुतमईन होके जा रहे हैं? यह है असल जुमला। जवाब सुनिए, आने वाले ने कहा इतना मुतमईन होके जा रहा हूं जितना आपसे जवाब लेके मुतमईन हुआ करता था, कोई फर्क नहीं है, वही वैसा ही जवाब मिला। ये कह के आने वाला बाहर गया। मजमे ने पूछा, या रसूल अल्लाह ये कौन है? हमने तो इन्हें पहली मरतबा देखा। कहा ये खिजरे नबी है जो अक्सर मेरे पास आते हैं, आज मेरे हसन के पास आए। खिजर कौन है? मूसा जब अपनी नबूवत की मेराज पर पहुंचे, मूसा साहिबे किताब है, मूसा साहिबे शरीयत है, मूसा उले लाजम अंबिया में से एक है। जब वो अपने इल्म की मेराज पर पहुंचे, सूरह कहफ कुरान कहता जाओ और जाके खिजर के शागिर्द बनो। मूसा खिजर के शागिर्द बनते हैं और खिजर को हसन मुश्तबा का शागिर्द बनाया जाता। वो या कुरान बता रहा, जहां नबूवत की मेराज है वहां से हसन की इमामत का आगाज हो रहा है। मगर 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 हसन खाली खिजर की मदद नहीं कर रहे, रब्बुल आलमीन का नुमाइंदा, रहमतुल लिल आलमीन का बेटा। बिहार और अनवार में अल्लामा ने जिस अंदाज से ये तीन रिवायतें लिखी तो उससे लग रहा है कि तीन अलग अलग वाकयात थे, मगर मैं उनको दिला देता हूं वक्त की कमी की वजह से, क्योंकि तीनों वाकयात के अंदर एक ही बात मुश्तरक है और वो ये कूफे का वाकया और एक दूसरा वाकया सिफरीन में पेश आया। मौला तशरीफ फरमा, उधर रसूल खुदा तशरीफ फरमा, खिजर आए हसन की जाने भेजा गया। आज खुद मौला तशरीफ फरमा मिंबर सलूनी का खतीब और एक बार एक अजनबी मस्जिद कूफा में दाखिल हुआ या लश्कर इमाम में दाखिल हुआ और आगे आने के बाद मौला के पास पहुंचा और कहा मौला आप सलूनी का दावा करते हैं, मेरे पास 10 सवाल हैं जिनका जवाब मुझे आपसे चाहिए। मौला ने कहा आपने सवाल दोहरा। उसने 10 सवाल बताए। मिंबर से आपने अक्सर सुना है, मुझे तो इसके बाद का जुमला सुनाना, ये जुमला जवाब आ रहा। 10 सवाल सुना। मौला ने सवाल करने वाले को सर से पैर तक देखा, कहा ये सवाल तेरे नहीं और ना ही तू ऐसा सवाल कर सकता, तेरी हैसियत क्या है, तेरा इल्म क्या है, ये सवाल तू कर ही नहीं सकता। पहले भी कितने लोगों ने सवाल किया, अली ने फौरन जवाब दिया, आज कह रहे तेरा सवाल ही नहीं। कहा नहीं या अमीर अल मोमिनीन, ये मेरा सवाल है। कहा तेरे हर सवाल का जवाब मिलेगा बशर्त यह कि तू हकीकत बता। अब अली तो जानते हैं ना, लेकिन मजमे को भी कुछ बताना था और हमें और आपको भी कुछ बताना था। एक बार मौला ने कहा जवाब है लेकिन नहीं दिया जाएगा जब तक तू हकीकत ना बता। अली को पता बहुत से सवाल करने वाले अगर उनको जवाब ना दिया गया बगैर मालूम किए आगे चले जाएंगे। हमारे यहां भी कितने ही लोगों की आदत है, नमाज हो के रोजा हो के गुसल हो के तहमुम हो, जो दिल चाहा वैसा कर लिया, कौन पूछ ले जाए। लेकिन इसके बारे में मौला को पता है कि जाएगा ही नहीं, इसको अगर सवाल का जवाब लेना ही लेना। कहा पहले बता तू है कौन? जब उसने देखा कि जवाब तो मुझे चाहिए ही चाहिए और अली वैसे जवाब देने को तैयार नहीं है, तो कहा कि या अमीर अल मोमिनीन, अब आपने इतना इसरार किया है, मैं मुल्क शाम से आया हूं, शाह रोम ने हाकिम शाम के पास ये 10 सवाल भिजवाए थे और कहा था कि अगर हक पर है तो इन सवालों का जवाब तू दे सकेगा। जो अक्सर एक जुमला आपने तारीख में पढ़ा कि हमारी किताबों में यह लिखा कि इनका जवाब या नबी देगा या वसी नबी देगा। अब वो तो क्या जवाब दे, बोला उसने मुझे भिजवाया कि मैं साहिल बन के आऊं, ये सवाल का जवाब लेके जाऊं। और एक जुमला मैंने शुरू में कह दिया, क्या बजाए ये लग रहा है कि तीन अलग अलग वाकयात, यानी अक्सर ये होता कि सवाल जब
शायर रोम की जानिब से आता है तो मजबूर होकर मौला के दरवाजे में जाना पड़ता। ये कोई नई बात भी नहीं, ये कौन है, बड़े बड़े अली के दरवाजे पे आए तो आना पड़ता। अली ने एक बार मजमे के सामने, चाहे मस्जिद कूफा का भरा हुआ मजमा हो या गंगे सिफीन के अंदर, वह अली का पूरा लश्कर जब उसकी जबान से ये इकरार करवा लिया, कहा इसका जवाब मैं नहीं दूंगा, इसका जवाब वो देगा कि जो मेरे बाद तुम्हारा इमाम बनने वाला। हसन बेटा आगे और इसके सवाल का जवाब दो। अब वो सवाल और जवाब पढ़ने की जरूरत तो है नहीं, जो मेरा अपना मकसद था पैगाम का वो यहां पहुंचाना था कि देखिए वो खिजर नबी को जवाब दिया जा रहा, मोमिन मासूम नबी, और ये गैर को जवाब दिया जा रहा, क्योंकि रब्बुल आलमीन के नुमाइंदे की यही शान होती है, वो जिस तरह अपने की मदद करता है उस तरह गैर की भी मदद करता, जैसे मोमिन का मसला हल करता है उसी तरह मुनाफिक का मसला हल करता है। रिसालत ने भी साहिल को भेजा तो हसन के दरवाजे पर, और इमामत ने भी साहिल को भेजा तो हसन के दरवाजे पर। हसन बेटा तुम इसके सवाल का जवाब दो। फिर वो जो मशहूर रिवायत आप सुनते हैं, कहा कि पहला सवाल ये पूछा गया, हक और बातिल में क्या फर्क है, बहुत मशहूर रिवायत बार बार आपकी सुनी। हसन ने कहा चार उंगलियों का, जो कान से सुनो वो बातिल है, जो आंख से देखो वही हक है। हमारी कौम अगर इतनी सी बात पे अमल करने लगे तो हमारे कितने झगड़े और इख्तलाफ दूर हो जाए, मगर आज का मौजू ये नहीं। दूसरा सवाल, मशरक और मगरब के दरमियान कितना फासला है, का सूरज के एक दिन की रफ्तार के बराबर, जमीन और आसमान में कितना फासला है, बचिएगा का मजलूम की बद्दुआ के बराबर, इधर मजलूम के दिल से बद्दुआ निकली और वो आसमान तक पहुंचे, इतना ही फासला है। चाहे मजलूम गैर हो के अपना, आज की हमारी सोशल लाइफ में कितना जुल्म होता है शौहर बीवी पर और बीवी शौहर पर, नहीं, इमाम हसन की सीरत का एक बहुत अहम पहलू तो है इमाम हसन की शादियां, लेकिन आज वक्त नहीं रहा, तो इंशाल्लाह जिंदा रहा तो अभी 10-11 दिन और आपकी खिदमत करना, बाद में बात आ जाएगी। कहा जमीन और आसमान के दरमियान सिर्फ एक मजलूम की बद्दुआ के बराबर फासला। आज का दुनिया का जो क्राइसिस का जमाना, ऐसे ऐसे मुत्तकी और परहेजगार दूसरों पे जुल्म कर रहे हैं पैसे के मामले में, कहा ये बताइए कि वो कौन है जिसकी किसी से कोई रिश्तेदारी नहीं, तो आदम भी ना थे, उनका बेटा भी था बीवी भी थी, कहा सिर्फ और सिर्फ साथ वाहिद। और ये कह के एक बार फिर नुसैरियत को जवाब दे दिया, अगर अबू तालिब किसी का बाप हो रहा है, अगर फातिमा बिनत असद किसी की मां हो रही है, अगर सहरा किसी की बीवी हो रही है, अगर हसन किसी का बेटा हो रहा, अगर हुसैन किसी का फर्जंद हो रहा, वो अल्लाह नहीं, अल्लाह का सबसे अफजल बंदा है। कहा कि जिसकी किसी से रिश्तेदारी नहीं, कहा ये बताइए यूनिवर्स का सेंटर क्या है, ईमेल पे आजकल ये तो आता है ना कि दुनिया का सेंटर क्या, यूनिवर्स सारी कायनात बिल्कुल आसमान का दरमियान कौन सी जगह, का खाना खुदा, ये बिल्कुल कायनात के वसत में है, ये बिल्कुल सेंटर है यूनिवर्स का, तो कहा ये भी बता दीजिए वो कौन सी चीज है जिसका अपना कोई किबला नहीं, कहा वो खाना काबा का अंदर, कि वहां जाओगे कोई किबला नहीं है, जिधर चाहे रुक करके नमाज पढ़ो तुम्हारी नमाज सही, कहा ये बताइए कि वो कौन सी कब्र है जो अपने दरमियान रहने वाले को लेके घूम रही थी, मोबाइल कब्र, कहा वो मछली जिसके पेट में हजरत यूनुस नबी थे, कहा और वो कौन सा खून है जो सबसे पहले इस दुनिया पे गिरा। अब यहां पे जरा सा जवाब मैं मुश्किल तरीके से देता हूं, कहा वो हमारी और तुम्हारी मां हव्वा, जब औरतों के वो जो एक नेचुरल पीरियड का सिस्टम है उसके अंदर मुब्तला हो, कहा ये बताइए वो कौन सी जगह है जहां सिर्फ एक बार सूरज चमका, ना उससे पहले सूरज पहुंचा ना उसके बाद, कहा दरियाए नील, जब मूसा ने असा मारा और दरिया के दो टुकड़े हुए तो जब दरिया की जमीन थी, यहां पहली और आखिरी मरतबा उस वक्त सूरज चमका, कहा ये बताइए ऐसे कौन से जानदार हैं जिनका ना बाप था ना मां थी, कहा एक नहीं साथ है, आदम ना बाप है ना मां, हव्वा ना बाप है ना मां,
नाकाय साले हजरत साले के उठनी जो पहाड़ों से पैदा की गई, न बाप है न माँ। फबासल्लाहु गुराबा, काबिल मलून ने जब हाबील को शहीद किया और समझ में नहीं आ रहा है कि लाशें का क्या करे, कुरान ने कहा कि अल्लाह ने एक कौवा भेजा जिसने उसको तरीका सिखाया। कहा पांचवा, वो मेंढक या दुम्बा जो जाहिरी एतबार से इस्माइल के बदले में उस वक्त आया, अगर कि वह फजैना और बेसभी नजीम बात का वादा। कहा छठी चीज, वो चिमगादड़ सूरह माईदा में जो हजरत ईसा ने कहा कि मैं खल्क करता हूं एक चिमगादड़ को, मिट्टी से बनाई ना बाप का ना माँ। सातवा, वो अजदहा जो असाए मूसा से बना, असा का अजदहा बना ना बाप है ना माँ। और कहा आखिरी सवाल ये कि ये बताइए दुनिया में सबसे सख्त चीज क्या। कहा वो एक भी नहीं, वो पत्थर। कहा नहीं नहीं पत्थर नहीं, पत्थर से सख्त लोहा है जो पत्थर को काट देगा। नहीं नहीं लोहे से ज्यादा सख्त तो आग है जो लोहे को पिघला देती है। नहीं नहीं आग से ज्यादा सख्त तो पानी है जो आग को बुझा देता। नहीं नहीं पानी से ज्यादा सख्त तो वो बादल है जो पानी को लेकर चलता। नहीं नहीं उससे ज्यादा सख्त तो वो हवा है जो बादल को उड़ा के ले जाती। नहीं नहीं इससे ज्यादा सख्त तो वो फरिश्ता है जो बादल पे मुकर्रर है और बादलों हवा पे मुकर्रर है और हवा को चलाता। नहीं नहीं इससे ज्यादा सख्त तो मलकुल मौत है जो इसको भी मौत देगा। इससे ज्यादा सख्त तो मौत है जो मलकुल मौत को भी आने वाली है, मलकुल मौत भी मरने वाला। कहा नहीं, और मौत से ज्यादा सख्त तो अल्लाह का अमर है, इन नमा अमर हो इजाकून। कहा इससे ज्यादा सख्त तो अमरे खुदा है जो मौत को भी टाल देता है। तो कायनात की सबसे सख्त चीज अमरे खुदा बनी जो मौत को टाल देता है। तो जो साहिब अमर हो, जो उलिल अमर है, वो कायनात का कितना अजीम इंसान होगा। और ये वो हसन मुश्तबा जो अपने जमाने का उलिल अमर, एक तरफ मोमिन की मदद कर रहा है, दूसरी जाने मुखालिफ की मदद कर रहा हो। हमारा आप तो भाई से झगड़ा हो गया, वसीयत कर जाते इसे जनाजे पे ना आने देना। हमारा आप तो वालिदैन और औलाद में ऐसे झगड़े होते हैं। अखबार में मैंने खुद ही एडवर्टाइज देखे, हमारा बाप बड़ा नालायक निकला, हम अपने बाप को आग कर रहे हैं, आज से उससे हमारा कोई ताल्लुक नहीं। और उधर रब्बुल आलमीन का नुमाइंदा हसन अजमत की बुलंदियों पर है, पैदा हुआ तो सूरह रहमान को मुकम्मल कर गया, तौहीद परवरदिगार को बचा गया, नस्ले रिसालत के तहफ्फुज़ का ज़ामिन बन गया, बड़ा हुआ तो लोहे महफूज का बचपने में मुतालिया कर रहा है, और बड़ा हुआ तो कभी खिज़र का को अपना शागिर्द बना रहा है, कभी आखिर में शाम के सवाल का जवाब दे रहा है। इतना अजीम था हसन कि कायनात में अल्लाह ने एक ऐसा हिसाब है, एक ऐसी वजीलत है जो सिर्फ हसन को दी है, हसन से पहले किसी को नहीं मिली। हसन के बाद तो मिली होगी, हसन से पहले नहीं मिली। चाहे आदम हो, चाहे इब्राहिम, चाहे रसूल खुदा हो, चाहे मौलाए कायनात, इनकी तौहीन नहीं कर रहा हूं, लेकिन एक फजीलत ऐसी, हसन इस कायनात का पहला इंसान है जो खुद मासूम है, जिसका बाप मासूम है, जिसकी मां मासूमा है। इससे पहले देख लीजिए, दाऊद के बाद सुलेमान के बाद दाऊद मासूम, मां मासूमा नहीं। इस्माइल के बाद इब्राहिम मासूम, मां हाजरा मासूमा नहीं। ईसा की मां मरियम मासूमा, कोई बाप ही नहीं है। रसूल खुदा और मौलाए कायनात पर क्या बावजदाद, महफूज अली खता है, मासूम नहीं है। इस कायनात का पहला इंसान वो हसन मुश्तबा है, जिसका बाप अली मुर्तजा मासूमीन का सरदार, जिसकी मां फातिमा जहरा मासूमीन की मां, जो खुद मासूम 15 रमजान को इस दुनिया में आ गया। वो या साहिबान ईमान की सारी परेशानियों के हल, तब साहिबान ईमान की सारी मुसीबतों सोल्यूशन ले आया। शर्त एक है, उसकी सीरत पे अमल कीजिए। वो सीरत क्या है, ये कल का मौजू। आज तो बस इसी में बात खत्म करना कि खुदा बंदा, ये हसन मुश्तबा जो तेरी तौहीद को बचा रहा, तेरे हबीब की रिसालत को बचा रहा, तेरे कुरान को मुकम्मल कर रहा, खिजर जैसे नबी की मदद कर रहा, गैरों तक की मदद कर रहा, तुझे इसी का वास्ता। जो मोमिनीन और मोमिनात आज की इस महफिले जश्न में जमा है, खुशहाली की महफिल में जमा, इनको दुनिया और आखिरत की हर परेशानी से महफूज फरमा। खुदाबंदा इनकी सारी हाजतें फौरन कबूल फरमा। बेहक हसन मुश्तबा, हम में से जो बेरोजगार है या रोजगार की किसी परेशानी में मुब्तला, जो बीमार है किसी किस्म की बीमारी में, जो बे औलाद है,
खुदा बंदा जिनको कोई भी मुश्किल है, मुश्किल कुशाए कायनात के मुश्किल कुशा बेटे का वास्ता, इन तमाम साहिबान ईमान की मुश्किल कुशाई फरमा। दुनिया में जहां जहां और साहिबान ईमान, अल्लाहुम्मा असले कुल्ला फासिदिन मिन उमूर मुस्लिमीन, खुदा बंदा जहां जहां साहिबान ईमान और साहिबान इस्लाम है उनकी तमाम परेशानियों को दूर फरमा। खुदा बंदा माह मुबारक रमजान की सारी बरकतें भी हक हसन मुश्तबा हमको अता फरमा, और खुदा बंदा हसन पर होने वाले उन मजालिम का वास्ता जो आज मैंने नहीं पढ़े, खुशहाली कल पढ़ूंगा। खुदा बंदा अहले बैत के अथार पे ढाए जाने वाले मजालिम का वास्ता, इनका इंतकाम लेने के लिए वारिस मासूमी फरजंदे ज़हरा हसन और हुसैन के बेटे अपनी आखिरी हुज्जत इमाम जमाना के जुहूर में ताजील फरमा। गैबत इमाम में हमें अपनी जिम्मेदारियां अदा करके बाद जुहूर इमाम की फौज का सिपाही बनने की तौफीक अदा फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। इस जश्न विलादत की मुनासिबत से एक मरतबा बाबा ने बुलंद दुरूद भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद।